छोड़ दीजिए बिल्कुल सर ढीला छोड़िए। छोड़िए ढीला। छोड़िए बिल्कुल ढीला। बस एक बार और। ठीक है। ढीला छोड़ दे। वो करनी है। अच्छा शुरुआत में 2-4 दिन आपको बढ़ेगा दर्द, धीरे वो कम होता चला जाएगा। साइड बहुत मांसपेशियां टाइट है। ठीक है, गहरी सांस लीजिए, ढीला छोड़िए, ढीला छोड़िए सर, बिल्कुल ढीला। बढ़ नीचे छोड़िए, बढ़ नीचे। उठिए, एक बार और। ठीक है, अभी कुछ कसरत बताएंगे। वो कसरत हमेशा करना है आपको, कम से कम 3 महीने तक। अच्छा, दर्द बढ़ गया। कहाँ दर्द बढ़ा हुआ है? यहाँ पे बढ़ा हुआ है। अच्छा ठीक है, वो तो टाइटनेस बनी। 2-3 दिन तक थोड़ा सा दर्द बढ़ेगा आपके केस में। ठीक है ना, और फिर वो धीरे धीरे होता है। एक्सरसाइज लेकिन बंद नहीं करना है। ठीक है, ठीक है ना। तो उसके लिए दर्द का गोली दे दीजिएगा, हम 2-3 दिन के लिए दे देंगे।